गाइस कैसे हो आप सब? आई होप आप सभी अच्छे होंगे। सो गाइस क्या आप सबको पता है क्रोकोडाइल किसी को भी खा सकता है, मतलब उसके इतने मजबूत तीत होते हैं, वो किसी को भी खा सकता है। बट क्रोकोडाइल एक बर्ड को नहीं खा सकता। वो पता है आपको वो कौन सी बर्ड है? सो अगर नहीं पता तो इस वीडियो को ज़रूर देखें। इजिप्शियन प्लोवर बर्ड है क्रोकोडाइल, उसे नहीं खाता क्योंकि वो क्रोकोडाइल के दांत में फंसे हुए खाने को साफ़ करती है। इसके कारण क्रोकोडाइल का दांत साफ़ हो जाते हैं। सो कैसा लगा आपको ये अमेजिंग फैक्ट? एंड ये हमारे चैनल का सबसे अमेजिंग एंड फनी फैक्ट्स। सो सब्सक्राइब एंड लाइक आवर चैनल।